अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक अपना छोटा सा शौक कराऊँगा जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा जी मेरे पास कौन कौन से बर्ड्स हैं जो मैंने लगाए हुए अपने से छोटे से सेटअप पे, और कौन कौन से बर्ड्स हैं जिनसे मैं इस सीजन में इंशाल्लाह ब्रीड लूँगा। तो सबसे पहले तो आप सबसे गुजारिश है जो मेरे चैनल पे न्यू आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और आगे शेयर कर लें। शुक्रिया। तो अपना टाइम ज़ाया कि कर देते हैं हम वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले जो मैं आपको कराऊँगा शौक वो अपना उसके लिए जो मेरे पास ब्रीडर पीस हैं, ये माशाल्लाह माशाल्लाह ये सब के सब ब्रीडर पीस हैं। ठीक है, ये जो ब्लू बैठा है ये बच्चे तकरीबन 5-6 दिन पहले बाहर आया है। ठीक है, तो मिड वाले को छोड़ के साथ येलो वाला वो भी बच्चा है, वो भी तकरीबन 5-6 दिन पहले बाहर आया है। और ये बच्चे दोनों उस फीमेल के वो जो सामने ऊपर वाइट डॉली में बैठी है उसने 12 अंडे दिए हुए, एक बच्चा ब्लू कलर का उसमें और भी है, इंशाल्लाह वो भी हफ्ते तक बाहर आ जाएगा। बाकी जी माशाल्लाह ऑल टू ऑल ब्रीडर पीस है। बर्ड के कलर आप देखें, खूबसूरती देखें। ठीक है, ये देखिए उसको कॉर्नर ऊपर वाली डॉली में माशाल्लाह फीमेल ने बच्चे निकालेंगे। ये जो नीचे वाली इसमें फीमेल है अंडे दिए हुए भी बाहर बैठी हुई है, ये फीमेल है जी, इसने भी माशाल्लाह बच्चे निकाले हैं। फिर उस वाइट के नीचे वाली जो डोली है इसमें फीमेल अंडों पर बैठी है माशाल्लाह जी। बर्ड के कलर आप देखें, खूबसूरती देखें और साइज देखें माशाल्लाह जी, बहुत ही प्यारे बर्ड्स हैं और बहुत ही खूबसूरत कलर में। ये जी सबसे पहले मैंने आपको कराया शौक अपने उसके लिए तोड़ का। ठीक है जी, तो दोबारा मैं आपको कह रहा हूँ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। सेकंड नंबर पे जो मेरा पेयर आ जाता है वो लव बर्ड का, लव बर्ड अल्बिनो स्प्लिट रेड डेल्स माशाल्लाह जी, वो भी सीजन में मेरे पास ब्रीड करेगा। नेस्टिंग उसने पूरी कर ली है, बॉक्स में वो बैठे है। बर्ड का कलर खूबसूरती और साइज़ में इंशाल्लाह आपको भी दिखाऊँगा। तो आई मैं आपको बर्ड का साइज़ दिखाती हूँ। ये वाइट वाला बैठा है माशाल्लाह, ये फीमेल बाहर आई हुई है। ये जी माशाल्लाह, ये बॉक्स में खोल के आपको दिखाऊंगा। दो ये मेल के बैठा है, नेस्टिंग माशाल्लाह मैंने कंप्लीट कर लिया है। ठीक है माशाल्लाह, जो लगभग की निशानी है जो उसके पैर है वो ब्लू कलर का शेड मारते हैं। इस कॉर्नर में बैठे हैं, इंशाल्लाह कुछ दिन तक ये मींदे दे लेंगे माशाल्लाह जी। बर्ड का साइज देखें, खूबसूरती देखें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा पेड़ है। ये जी मैंने आपको सेकंड में अपना दिखाया है बर्ड लव बर्ड का। इसके बाद जो थर्ड है वो भी लव बर्ड के पेड़ है। इसमें मेरे पास मैंने लगाई हुई है ग्रीन फिशर की फीमेल, वो भी अल्बिनस निकली हुई है, और ब्लू फिशरी का मेल माशाल्लाह ब्रीडर पेड़ है। उन्होंने भी नस्ल पूरी काट ली, इंशाल्लाह तकरीबन एक हफ्ते तक वो भी अंडे दे देंगे इंशाल्लाह। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, उसका भी शौक मैं आपको कराता हूँ। ये जी माशाल्लाह ये माशाल्लाह। ठीक है, सबसे पहले कमेंट में माशाल्लाह आप लाजमी बोलिए। और ये जी माशाल्लाह पेड़ कॉर्नर में बैठे हैं, बहुत ही प्यारा पेड़ है। साइज देखें, ग्रीन वाली फीमेल है और ब्लू फिशर मेल है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत पेड़ है, ब्रीडर पेड़ है। बर्ड की क्वालिटी आपको नज़र आ रही होगी माशाल्लाह जी। अच्छा जी, ये मैंने आपको दिखा दिए अपने ऑस्ट्रेलियन पैरस आपको दिखा दिए, 2 लव बर्ड के पेड़ दिखा दिए। तो 4th नंबर पे है मेरा वो है कॉकटेल का पेड़, कॉमन पर्ल कॉकटेल का। ये बैठा है माशाल्लाह। सबसे पहले बर्ड देखें, आप बर्ड का साइज देखें, खूबसूरती देखिए बर्ड की माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा पेड़ है, ब्रीडर पेड़ है माशाल्लाह। ये भी सीजन में इंशाल्लाह मेरे पास ब्रीड देगा इंशाल्लाह। बहुत ही प्यारा पेड़ है, ब्रीडर पेड़ है माशाल्लाह। ये भी सीजन में इंशाल्लाह मेरे पास ब्रीड देगा इंशाल्लाह। ये मेल फीमेल का पूरा पेड़ बैठा है माशाल्लाह। ये भी आप ज़ाहिर सी बात है रात का टाइम है, स्टार भी है। बर्ड देखें माशाल्लाह, बर्ड की क्वालिटी साइज माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा पेड़ है ये। अच्छा जी, ये मैंने आपको अपना कॉकटेल भी कभी दिखा दिया। जो इसके बाद मेरे पास है, मैंने रखा है हैंड डैम्प पिजन है मेरे पास। ये हैंड डैम है
इसका जो नाम है परिजाद, हम इसे प्यार से बुलाते हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है। ये देखिए हाथ के ऊपर एक घूम है, ये आपको वीडियो में शो हो रहा होगा। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा बेजन है ये। माशाल्लाह क्वालिटी देखिए, खूबसूरती देखिए, खूबसूरती देखिए माशाल्लाह से। अल्लाह की शान, अल्लाह की कुदरत। अच्छा जी, अपने परिंदों का शौक़ मैंने आपको करा लिया। एक और मेरा छोटा सा शौक़ है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये असील मुर्गों का, ये जो मेरे पास जावा बैठे हैं, ये भी पलटा बैठा है, ये भी पलटा भी माली माशाल्लाह जी। इसके अलावा और ऊपर भी हैं असील, तो इंशाल्लाह वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर लाजमी कीजिएगा और चैनल को फॉलो भी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़, जज़ाकल्लाह।